ब्रह्मस मिसाइल विभ्राट घटन वायुसेनार 3 अधिकारी बरखास्त करा वायुसेनार जड़े ग्रुप कैप्टेन और 2 जन विंग कमांडर को चाकरी विदा करा 2022 मार्च 9 रे गोटे ब्रह्मस मिसाइल दुर्घटनावशतः उत्क्षेपण होता यार तदंत कोर्ट ऑफ इनक्वारी बसीथिला घटना दायी किए तार तदंत करा तेबे तदंत बेले जना पड़िथिला जे वायुसेनार 3 जन अधिकारी एसओपी पालन करिनथिबारु दुर्घटना घटिथिला। प्राथमिक तदंत बेले मध्य एही 3 अधिकारी को दायी करा जायथिला। चूड़ांत रिपोर्ट रे मध्य 3 अधिकारी को दोषी भाव में विवेचना करा जायछि तेणु सेमानंकु चाकरीरु बाहर कर दिया जायछि। ब्रह्मस मिसाइल दुर्घटनावशतः उत्क्षेपण हेबा सह पाकिस्तान रे जाई पड़िथिला। पाकिस्तान रो मियां चान्नू अंचल रे मिसाइल माड़ हेबारु हईचई सृष्टि होइथिला। एथिरे केही मृताहत होई नथिले। पाकिस्तान घटना को नहीं भारतीय दूतावास रे निजर असंतोष प्रकाश करिथिला।